हेलो एवरीवन, हाय बच्चा पार्टी, हाउ आर यू ऑल? यस, यू ऑल आर फाइन एंड सेलिब्रेटिंग लॉट्स ऑफ फेस्टिवल इन दिस मंथ. यस, लॉट्स ऑफ फेस्टिवल, मैनी फेस्टिवल यू आर सेलिब्रेटिंग इन दिस मंथ ओनली, राइट? सो लेट्स बिगन द स्टडी. और वी ऑलरेडी स्टार्टेड चैप्टर नंबर 4 आर फेस्टिवल. वी ऑलरेडी स्टार्टेड दिस चैप्टर इन आर प्रीवियस लेक्चर, राइट? एंड आई asked you some interesting question, I gave you some more information about the festival, है ना? And in your book chapter number, those who are seeing this video first time, I am telling once again to all, ठीक है? See, this chapter number 4 our festival we are going to start the chapter number 4 our festival, है ना? In this chapter we will learn about the 3 types of festival. In this chapter we are going to learn about the 3 types of celebrations. Like first one is national festival, then the religious festival and the last harvesting festival. है ना? This chapter is divided into 3 parts. Part number 1, the national festival and the religious festival. Number 2 and the last harvesting festival. Okay, so we will go through accordingly. So, I already explained you about the national festival. Our explanation of national festival is going on. Okay, so today I will give you some more information. Today we will learn something new, something different in this chapter only, right? So, but before start something new, I want to take a recap. Whatever we have done in our previous lecture, I want to revise once again, because students, those who are not watching regularly, so they can understand at least something, है ना? So once again I will revise all these things once again, ठीक है? So first, what is written over here in your book? I will read these lines once again. I will read these 4 lines once again. Then we will go for new learning, right? Whatever is written, I am reading for you only. India is called the land of festival. Yes, it is very much correct written over here. India is the land of festival. India is the land of festival. We are celebrating so many festivals. Even this time in this August month, we are going to celebrate it. है ना? ऐसे फेस्टिवल जो हम सेलिब्रेट कर चुके हैं, करने वाले हैं और करेंगे, राइट? सो इन दिस मंथ वी ऑलरेडी सेलिब्रेटेड द ईद एंड द राखी, है ना? एंड देन कृष्ण जन्माष्टमी ऑल्सो, एंड वी आर गोइंग टू, एंड वन मोर इंडिपेंडेंस डे ऑल्सो, है ना? सो दीज 4 फेस्टिवल्स तो वी ऑलरेडी सेलिब्रेटेड. नाउ वन मोर फेस्टिवल इज गोइंग टू कम, विच इज योर फेवरेट. यस, गणुमा, लॉर्ड गणेशा, गणेश चतुर्थी इज ऑल्सो कमिंग इन दिस मंथ ओनली, ना? सो इंडिया इज अ लैंड ऑफ फेस्टिवल. इट इज वेरी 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 करेक्ट रिटन ओवर हियर. हमारे देश में वी आर सेलिब्रेटिंग सो मैनी फेस्टिवल. इवन ईच एंड एवरी मंथ वी आर सेलिब्रेटिंग द फेस्टिवल, राइट? नाउ आफ्टर द फुल स्टॉप आई एम गोइंग टू रीड. People celebrate a festival almost every day in India. What is written over here? People celebrate a festival almost every day in India. I am not very much concerned with this line, because every day we are not celebrating. But see, India is a big country and sorry. And we have many states, है ना? And every state has its own culture, है ना? So according to their culture, according to their tradition, they can celebrate the festival. So hope this line is correct.
They wear new dresses, exchange greeting and eat special dishes on these day. Yes, when we celebrate festival, then definitely on that day we all are wearing the new outfit, wearing the new clothes which we bought from the market only, hai na? And exchanging greetings only. Yes, when festival will come, when on the day of festival we are exchanging the greeting मतलब हम एक दूसरे से तोहफों को लेना देना आदान प्रदान करते हैं, right? And eat special dishes on this day. Yes, it is very much correct written over here. We all are eating nice food, है ना? We all, mama is preparing very very nice food for you. Varieties. That day you will get variety in your lunch and your dinner. Why? Because of festival only. Because of celebration only. है ना? If there is no festival, suppose if there is no festival, no celebration at home, then what you will do? You will wear new dress on that day? No, na. You will get special food on that day? No. Mama will prepare just regular food for you. Mama will prepare dal, chawal, chapati, vegetable, salad, only these things for you. There is no special. No special for dress, no nothing special for food. Why? Because there is no special on that day. There is no speciality. So you will live your regular routine. That day you will live your regular routine. Why? Because that time there is no special on that day, hai na? If something is special in that day, then definitely we will wear new dress, we celebrate that festival, we eat the delicious food on that day. Mama prepared the varieties on that day, hai na? So this line is very much correct written over here. We eat special dishes on this day. And what is next? Okay, festival are mainly of three types. First one is national festival, which we are all are celebrating. Second one is religious festival, and third one is harvesting festival. First one is national festival, second is religious festival, and third is harvesting festival. So we all Indians are celebrating these three categories festivals. And a festival, whatever comes in national category, we all are celebrating. Festivals, whatever comes in religious category, we all are feeling according to our religious. Festival which is related to harvesting, that's we are celebrating those festivals also, hai na? So we all are feeling festivals, we all are celebrating festival according to our religious. Okay, so first we will talk about the national festival. Hai na? Why national festival? First we will talk about the national festivals. Festival, because there are three national festival. Have you ever think why the national festival comes first rather than the religious festival and the harvesting festival? आपने कभी सोचा है? This question is raised, is in your mind. Then why the national festival is the first written in the book only? यहाँ पर नेशनल फेस्टिवल सबसे पहले क्यों लिखा है? Why we are talking about the national festival first? कभी आपके दिमाग में ये बात आई है? हाँ, कि why we are talking about the national festival first? Because national festival is always ahead rather than the religious festival and the harvesting festival. See, national festival is always ahead rather than the all festival. Whatever festival is there, national festival जो होता है ना बेटा, ये festival सारे festival से ऊपर होता है. Whether it is harvesting or it is religious festival,
है ना। अगर इंडिपेंडेंस डे है तो डेफिनेटली वो राखी से बड़ा नहीं, दिवाली से बड़ा नहीं होगा। सी वी ऑल हिंदूज आर सेलिब्रेटिंग दिवाली, दिवाली हमारा सबसे बड़ा त्यौहार होता है ना। बट इंडिपेंडेंस डे दिवाली से भी बड़ा है। व्हाई? बिकॉज दिस इज आर नेशनल फेस्टिवल, दिस इज आर नेशनल फेस्टिवल्स। नेशनल फेस्टिवल ऑलवेज अहेड ऑन द टॉप। नेशनल फेस्टिवल गॉट द टॉप पोजिशन इन द फेस्टिवल्स कैटेगरी, इन द फेस्टिवल्स कैटेगरी, है ना। दिवाली, ईद, दशहरा, मुहर्रम, क्रिसमस, ये इन सबसे ऊपर होता है नेशनल फेस्टिवल। नेशनल फेस्टिवल मीन्स एवरीबडी हैज टू सेलिब्रेट, एवरीबडी इज सेलिब्रेटिंग, वेदर इट इज अ हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी, ऑल द रिलीजियस आर सेलिब्रेटिंग दिस फेस्टिवल। ये सबसे ऊपर होता है। देश जो नेशन होता है ना बेटा, नेशन ऑलवेज सबसे ऊपर होता है ना। सबसे ऊपर देश होता है, देश से बढ़कर कुछ नहीं होता, ठीक है। दैट्स वाई ऑल द नेशनल फेस्टिवल इज दी टॉप फेस्टिवल। ऑलवेज नेशनल फेस्टिवल अहेड ऑन द रिलीजियस फेस्टिवल एज वेल एज हार्वेस्टिंग फेस्टिवल, राइट। सो आई ऑलरेडी मेड यू लर्न अबाउट द फ्लैग, है ना। आई ऑलरेडी मेड यू लर्न अबाउट द फ्लैग। सी, आर फर्स्ट नेशनल फेस्टिवल इज इंडिपेंडेंस डे। आर फर्स्ट नेशनल फेस्टिवल इज इंडिपेंडेंस डे। आर फर्स्ट नेशनल फेस्टिवल इज इंडिपेंडेंस डे, राइट। सो टुडे we will learn something nahi, most of the thing in this festival. I am not tell you something about this festival because personally I love this festival, personally I love to celebrate this festival. That's why we are not going to learn something about the Independence Day. We will learn everything about the festival, we will learn everything about the Independence Day. First Independence Day, है ना? And one thing you have to keep is in your mind. What is that? I will tell you. We celebrate Independence Day on 15th August. ठीक है, we celebrate every year. We celebrate Independence Day on 15th of August, है ना? Why we are celebrating this day? अब this question is raised in your mind. This question is raised in your mind, why we are celebrating this festival, why we are celebrating this festival, because this is our national festival. Ek to pehli baat ye ho gayi ki hamara national festival hai, and what is the importance of this day? Because we got freedom on this day, we got freedom on this day. Our country India got freedom from British rules. अंग्रेजों ने हमें जो गुलाम बनाकर रखा था, तो कौन से दिन? 15th August 1947. We got the freedom on this day. Freedom on this day. That's why every year we are celebrating this day. Every year we are celebrating this 15th of August. This 15th of August, है ना? Before 1947, India was not free. India was not free. Why? Because all the Britishers, we are following the Britishers. वो हमारे ऊपर राज करते थे, उन्होंने हमें गुलाम बनाकर रखा था, ठीक है। सो बिफोर 1947 वी वॉज नॉट फ्री, है ना। वी गॉट द फ्रीडम फ्रॉम ब्रिटिश रूल ऑन 1947. कीप दिस डेट इज इन योर माइंड.
we got freedom on 15th of August 1947. This day is very precious to us. This day is very important to us because freedom is necessary. Everybody loves freedom. Everybody loves freedom. Nowadays you are sitting at home. You all are not free to go out. You all are not free to go roam for roaming. Hai na? You all are not feel very free. Why? Because of this coronavirus. ये तो एक छोटा सा वायरस है जिसने हमें घर में कैद करके रख दिया है, गुलाम बना के रख दिया है. तो सोचो जब अंग्रेजों ने हमें गुलाम बनाया होगा तब का हमारा जीवन, तब की हमारी लाइफ कितनी खराब होगी. क्या कि वी हैव टू फॉलो ब्रिटिश रूल्स एंड द रेगुलेशंस. वी वर नॉट फ्री. वी कॉन्ट डू एनीथिंग विदाउट अकॉर्डिंग टू आर विश. दैट टाइम वी वॉज नॉट फ्री टू डू एनीथिंग अकॉर्डिंग टू आर विश. बिफोर 1947 we were not free to do anything according to our choice. anything hai na. Right now to you are very small, something or the other. Some can to you understand nicely, but some can you will understand when you will grow up. Theek hai, when you will go in class 4, 5, 6, 7 and all, then you will learn these things very nicely, hai na. So one thing, keep this date is in your mind. We got freedom on 15th of August 1947. That's why we are celebrating this day as an Independence Day, because we got freedom from what? We got freedom from British rules. We got freedom from British rules, right? Now, come on this page. Come on this page. See, what is this? What is this? This is our नेशनल फ्लैग. दिस इज आर नेशनल फ्लैग, है ना. नेशनल फ्लैग. सी आई ऑलरेडी एक्सप्लेन यू अबाउट द नेशनल फ्लैग. ठीक है, बट टूडे आई विल गिव यू सम मोर इंफॉर्मेशन, है ना, सम न्यू इंफॉर्मेशन अबाउट द ट्राइकलर, अबाउट द तिरंगा, अबाउट आर नेशनल फ्लैग. ठीक है स्टूडेंट, दोज हु मिस्ड द वॉच वीडियो ऑफ अर्ली वी रिलीज ना, ही और शी कैन सी दिस वीडियो एंड दे कैन गेट इन्फॉर्मेशन. दे कैन गेट द इन्फॉर्मेशन. ओके, सो वंस अगेन आई विल ट्राई टू एक्सप्लेन यू अबाउट द ट्राइकलर, तिरंगा. ठीक है, सी I already explained to you about the national flag, but once again I am going to repeat the things so you can never forget, so you can understand nicely. You can never ever forget this information. Whatever information I am giving you, you will not forget this information. See, there are three colors in our flags, right? Are you agree with me? Yes, you all are agree with me because you have seen many times our national flag. That's why you all are agree with me ki we have three colors in our flag. First one is saffron, second one is white, third one is green, right? So पहले भी मैंने आपसे पूछा था. राइट नाउ आई एम गोइंग टू आस्क वंस अगेन, व्हाई ओनली सैफ्रन कलर ओवर हियर? व्हाई नॉट एनी अदर कलर? व्हाई नॉट रेड हियर? व्हाई नॉट येलो ओवर हियर? व्हाई नॉट ब्लैक ओवर हियर? व्हाई नॉट ब्लू ओवर हियर? व्हाई नॉट पिंक ओवर हियर? व्हाई ओनली द सैफ्रन कलर ओवर हियर? Why is it so? Why we have only saffron color over here? Huh? Why we have saffron color over here? Because saffron color indicates to courage, है ना, एंड वॉट
ये हमें करेज तो बताता है। अच्छा टेल मी वन थिंग बिफोर आस्किंग समथिंग न्यू, बिफोर आस्किंग समथिंग टेलिंग यू न्यू, टेल मी वंस अगेन, सैफ्रॉन मीन्स व्हाट? सैफ्रॉन मीन्स ऑरेंज? नो, सम स्टूडेंट्स आर थिंकिंग लाइक दैट कि सैफ्रन एंड ऑरेंज बोथ आर सेम। नो, इट्स नॉट सेम, इट्स नॉट इक्वल। सैफ्रन मीन्स भगवा रंग, सैफ्रन मीन्स भगवा या केसरिया, है ना? आपने वो गाना तो सुना होगा भगवा रंग वाला, सो दैट इज सैफ्रन। सैफ्रन मीन्स केसरिया और भगवा रंग, ठीक है? इन हिंदी वी कैन कॉल भगवा और केसरिया, ठीक है? सैफ्रन, भगवा एंड केसरिया। सो वाई वी हैव दिस सैफ्रन कलर ओवर हियर, व्हाट इंडिकेट सैफ्रन कलर? सैफ्रन कलर इंडिकेट द करेज, सैफ्रन कलर इंडिकेट्स द करेज, है ना? वो हमें बताता है, हमें साहस देता है और साथ में ये बताता है कि हमारे को फ्रीडम के लिए, है ना, वी डिड नॉट गेट फ्रीडम ईजिली। नाउ अडेज तो यू आर गेटिंग एवरीथिंग ईजिली, आपको सब कुछ आसानी से मिल जाता है। बट ऑन दोज डे वी डिड नॉट गेट आर फ्रीडम वेरी ईजिली, है ना? आज़ादी के लिए बहुत सारे लोगों ने कुर्बानियाँ दी, लाखों लोगों ने अपनी जानों की कुर्बानियाँ दी, शहीद हुए, शहादत करी, तब जाके वी गॉट द फ्रीडम। एंड शहादत करना, शहीद होना बच्चों का काम नहीं है, बहुत साहस चाहिए, बहुत करेज चाहिए, बहुत दिल चाहिए, ठीक है? सो दिस सैफ्रन कलर इंडिकेट्स अस करेज, इंडिकेट्स टू अस अबाउट करेज, साहस बताता है, हिम्मत बताता है, ठीक है? एंड नाउ व्हाइट कलर, नाउ वी विल टॉक अबाउट द व्हाइट कलर। व्हाइट कलर शोज व्हाट? व्हाइट कलर इंडिकेट्स व्हाट? व्हाइट कलर सिग्निफिकेंट्स व्हाट? क्या बताता है? व्हाइट कलर इंडिकेट्स द पीस, व्हाइट कलर इंडिकेट द पीस, है ना? कि हम किसी से कोई लड़ाई झगड़ा नहीं चाहते, वी आर बिलीविंग इन वसुदेव कुटुंबकम, हम वसुदेव कुटुंबकम में विश्वास रखते हैं, मतलब सबका भला हो, सब में शांति हो, ठीक है? सो दिस व्हाइट कलर इंडिकेट्स पीस, है ना? एंड दिस ग्रीन कलर शोज व्हाट? ग्रीन कलर इज द सिग्निफिकेंट ऑफ प्रॉस्पेरिटी, है ना? प्रॉस्पेरिटी मीन समृद्धि का प्रतीक है, ये हमारे देश की समृद्धि, विकास, इसको बताता है। सो सैफ्रन कलर इंडिकेट्स करेज, है ना? सैफ्रन कलर इंडिकेट्स द स्ट्रेंथ एंड द करेज, एंड द व्हाइट कलर इंडिकेट्स पीस, वी डोंट वॉन्ट टू फाइट विथ अदर कंट्रीज, है ना? सो व्हाइट कलर इंडिकेट्स द पीस एंड दिस ग्रीन कलर इंडिकेट्स द प्रॉस्पेरिटी, इंडिकेट्स द प्रॉस्पेरिटी एंड फर्टिलिटी, फर्टिलिटी ऑफ द लैंड, फर्टिलिटी ऑफ द लैंड, ठीक है? सो दिस ग्रीन कलर शोज अस, टेल्स अस, इंडिकेट्स अस अबाउट द प्रॉस्पेरिटी एंड द फर्टिलिटी ऑफ द लैंड, राइट? एंड व्हाट अबाउट दिस चक्र, व्हाट अबाउट दिस नेवी ब्लू चक्र? वी कॉल दिस अशोक चक्र, दिस नेवी ब्लू वी कॉल द अशोक, सी दिस इज नॉट प्रॉपर सर्कल, आई विल ट्राई टू मेक, यस दिस इज कॉल्ड द अशोक चक्र एंड वी कैन कॉल धर्म चक्र ऑल्सो, वी कैन कॉल दिस धर्म चक्र ऑल्सो, ठीक है? एंड इट हैज 24 स्पोक्स, इट हैज 24 स्पोक्स, ठीक है? हाउ मैनी स्पोक इट हैज? इट हैज 24 स्पोक्स, लेट्स काउंट, आई मेड 24 स्पोक्स ऑफ नॉट, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, only 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, and here 24, ठीक है? सो 24 स्पोक्स, 24 स्पोक्स आर देयर इन दिस अशोक चक्र, इन दिस धर्म चक्र, एंड
The color of this Ashok Chakra is navy blue. The color of this Ashok Chakra is navy blue. Have you ever think कि ये navy blue क्यों है? हाँ, कभी सोचा है कि why this Ashok Chakra is in navy blue color? क्यों navy blue color में है? किसी दूसरे रंग में क्यों नहीं है? Why it is not in green? Why it is not in pink? Why it is not in purple, maroon, red, black? There are so many colors. Why this Ashok Chakra, this Dharma Chakra is in navy blue color only? कभी सोचा है इस बारे में कि ये navy blue ही क्यों है? हाँ, कभी मम्मी से पूछा है, पापा से पूछा है कि पापा ये navy blue ही क्यों है? दूसरा color यहाँ पर क्यों नहीं है? So navy blue इसलिए बेटा, because we have blue sky, we have blue sky. आकाश नीला होता है, आसमान नीला होता है ना? That's why this Ashok Chakra, this Dharma Chakra has navy blue color with 24 spokes. With 24 spokes. अब यहाँ पर 24 spokes ही क्यों हैं? Have you ever think कि यहाँ पर 24 spokes क्यों हैं? 25 क्यों नहीं है? 30 क्यों नहीं? 36 क्यों नहीं? 50, 100, 200 क्यों नहीं है? Why only 24 spokes are over here? Because जो हमारे जो पूर्वज थे ना बेटा, जो हमारे जो पूर्वज थे सदियों पहले, जो ऋषि मुनि होते थे, वो 24 जो ऋषि थे, वो ऐसे ऋषि थे जिन्होंने इस पूरी व्हाट आई कैन से, जिन्होंने हमारे जो पूरा कल्चर है, जो इंडियन कल्चर है, उस कल्चर को उन्होंने बनाया है. इसलिए यहाँ पर 24 स्पोक हैं. इसलिए यहाँ पर 24 स्पोक हैं, क्योंकि उन 24 ऋषि मुनियों ने बहुत सारे ग्रंथ लिखे, बहुत सारी बातें बताई, इसलिए यहाँ पर 24 स्पोक्स हैं. ठीक है ना? एक और चीज़, वन मोर थिंग आई एम शेयरिंग विद यू इज दैट कि इन आर गायत्री मंत्र, गायत्री मंत्र इज अ स्पिरिचुअल मंत्र. ठीक है, गायत्री मंत्र इज अ स्पिरिचुअल मंत्र, है ना? सो वी हैव 24 वर्ड्स इज इन गायत्री मंत्र. वी हैव 24 वर्ड्स इज इन आर गायत्री मंत्र. दैट्स व्हाई वी अडॉप्टेड 24 स्पोक इन दिस अशोक चक्र, इन दिस धर्म चक्र, है ना? एंड वन मोर थिंग, व्हाट इज दैट? दिस 24 स्पोक्स शोज व्हाट? सी हाउ मेनी आवर्स इन अ डे, एक दिन में कितने घंटे होते हैं? हाउ मेनी आवर्स देयर आर इन अ डे? आप सबको पता है, यू ऑल आर सेइंग दैट 24 आवर्स कितने होते हैं? 24 आवर्स इन अ डे, है ना? दैट्स व्हाई 24 आवर डे, 24 ऋषि थे, 24 गायत्री मंत्र थे, और 24 घंटे होते हैं एक दिन में. और हमें 24 के 24 घंटे काम करना चाहिए अपने लिए, फैमिली के लिए, देश के लिए, समाज के लिए. दैट्स व्हाई इन आर नेशनल फ्लैग वी अडॉप्टेड द 24 स्पोक, है ना? वी अडॉप्टेड द 24 स्पोक विच इज इन नेवी ब्लू कलर. सो रीजन बिहाइंड दैट अडॉप्टेशन, रीजन बिहाइंड दैट अडॉप्टेशन, वी अडॉप्टेड 24 स्पोक्स. वी अडॉप्टेड 24 स्पोक्स, राइट? अंडरस्टूड? होप यू अंडरस्टूड ऑल द इंफॉर्मेशन. इफ यू कांट अंडरस्टूड, यू कैन कॉल मी और यू कैन आस्क मी इन योर व्हाट्सएप ग्रुप, और यू कैन कॉल मी पर्सनली भी, और यू कैन आस्क मी पर्सनली भी, है ना? इफ यू कांट, आई विल रिवाइज ऑल दीज थिंग्स अगेन एंड अगेन, अगेन एंड अगेन, अगेन एंड अगेन टू यू. ठीक है? सो डोंट टेक अ प्रॉब्लम, नो इशू, नो, कोई बात नहीं. अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है, आई विल रिवाइज ऑल दीज थिंग्स अगेन एंड अगेन. ठीक है? सी दिस इंफॉर्मेशन इज वेरी नेसेसरी टू यू, दिस इंफॉर्मेशन इज वेरी necessary to you. That's why I informed you all about the national flags, because among you I don't think so you have this kind of information. Aapne to, you have to seen national flag so many times, every year you are
यू आर बाइंग द नेशनल फ्लैग फ्रॉम मार्केट, है ना, यू आर मेकिंग टैटूज ओवर हियर ऑन योर चिक्स, बट यू डिड नॉट थिंक अबाउट द कलर, यू डिड नॉट थिंक अबाउट द अशोक चक्र एंड धर्म चक्र. व्हाई वी अडॉप्टेड दिस, व्हाट इज द डे व्हेन वी अडॉप्टेड द नेशनल फ्लैग, ऐसी वाली कौन सी तारीख है जब हमने इस नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया. सो आई एम टेलिंग यू द डेट ऑल्सो, 22 जुलाई 1947 वी अडॉप्टेड दिस नेशनल फ्लैग इन आर कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, वी अडॉप्टेड दिस नेशनल फ्लैग, हमने अपने इस झंडे को अडॉप्ट कब किया, 22 जुलाई 1947 को. कब हमने ये सोचा कि नहीं हमारे देश का झंडा कैसा होना चाहिए, किसी ने तो सोचा होगा कि हमारे देश का झंडा ऐसा होना चाहिए, उसकी डिज़ाइन ऐसी होनी चाहिए, उसमें ये तीन कलर होने चाहिए, बीच में अशोक चक्र होना चाहिए, किसी ने तो सोचा होगा, किसी ने तो अप्रूवल दिया होगा. वो डेट क्या है, वो तारीख कौन सी है, इन सब बातों के बारे में शायद आपने कभी नहीं सोचा हो, बट आई एम टेलिंग यू वी अडॉप्टेड आर नेशनल फ्लैग ऑन 22 जुलाई 1947. ठीक है, सो दिस ऑल इंफॉर्मेशन अबाउट द ट्राइकलर, अबाउट द ट्राइकलर. ओके, आई एम गोइंग टू रब दिस, एंड आई एम गिविंग यू सम मोर इंफॉर्मेशन, राइट. फर्स्ट तो आई विल, यार माय सर्कल इज नॉट कमिंग ऑन वेरी प्रॉपरली. ओके, नाउ आई विल काउंट 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. ठीक है, दिस इज माय व्हाट, दिस इज माय अशोक चक्र, दिस इज माय अशोक चक्र. ठीक है, दिस इज माय अशोक चक्र. ठीक है, दिस इज माय अशोक चक्र. नाउ आई विल राइट सम इंफॉर्मेशन, यू हैव टू राइट दैट इन योर नोटबुक, इन योर ईवीएस नोटबुक. ठीक है, अशोक चक्र, यू हैव टू मेक द पिक्चर ऑफ अशोक चक्र इन योर ईवीएस नोटबुक.
है ना. फर्स्ट यू विल राइट द चैप्टर नंबर 4, देन यू विल राइट द नेम ऑफ द चैप्टर आर फेस्टिवल, देन यू विल राइट द इंफॉर्मेशन अबाउट द अशोक चक्र. सी पेस्टिंग ऑफ नेशनल फ्लैग तो यू ऑलरेडी हैव डन राइट. दिस टाइम यू विल डू दिस, यू विल मेक द पिक्चर ऑफ अशोक चक्र, यू विल मेक द पिक्चर ऑफ अशोक चक्र. योर अशोक चक्र, योर धर्म चक्र शुड बी इन नेवी ब्लू कलर, है ना. देन राइट दिस गायत्री मंत्र लाइक दिस. ओनली यू हैव टू राइट इन द कैपिटल लेटर, यू हैव टू राइट इन द कैपिटल लेटर, है ना. देन what you will do, then what you will do, see every spokes tell us something, every spokes tells us something, har spoke hame kuch na kuch batata hai. every spoke, spoke number 1 jo first spoke hai wo bolta hai love, pyar. second wala hota hai courage. third hota hai patience, fir peacefulness, hai na, magnanimity, goodness, जेंटलनेस. एंड देर आर सो मैनी इंफॉर्मेशन विच इज रिलेटेड टू दिस अशोक चक्र, विच इज रिलेटेड टू दिस अशोक चक्र, ठीक है. वंस यू हैव टू डू दिस वर्क ओनली इन योर ईवीएस नोटबुक, देन आई विल सेंड यू इन राइटिंग वर्क. वैन यू विल वॉच दिस वीडियो ऑन दैट डे आई विल गिव यू सम मोर इन्फॉर्मेशन, सम मोर राइटिंग वर्क यू हैव टू राइट, है ना. दिस टाइम तो माई टाइम इज गोइंग टू ओवर, आई एम गोइंग टू फिनिश माई लेक्चर, बट नेक्स्ट टाइम आई विल कम विथ मोर न्यू इन्फॉर्मेशन, विथ मोर डिफरेंट लर्निंग, है ना. सो दिस यू हैव टू राइट इन योर ईवीएस नोटबुक. राइट द नेम, नंबर ऑफ द चैप्टर, नेम ऑफ द चैप्टर, देन योर हेडिंग इज अशोक चक्र, योर हेडिंग इज अशोक चक्र. And the middle of the page you have to draw the picture of Ashok Chakra, and you have to make 24 spokes, not more than 24, not less than 24. You have to make only 24 spokes, and then this you have to write in your notebook, right. So this is enough from today's lecture. When we will meet, I will give you some more information about the Ashok Chakra, some more writing work we will do about the Ashok Chakra. Each and every spoke give some message to us, that message we will write in our next lecture. So till then, bye bye, have a nice day, God bless you, take care of yourself, and keep ready your EVS notebook. Write your name very properly, cover your notebook very properly, hai na, and submit in the school. You are not allowed to come, your parents will come to school, right. So bye bye and stay home, stay safe, bye.